हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने चैनल DBRB चॉइस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैंने फ्लिपकार्ट से एक मोबाइल फ़ोन परचेज किया है, वो भी बहुत सस्ते दामों में। आपको उसकी फुल अनबॉक्सिंग और रिव्यू करके दिखाऊंगा कि ये फ़ोन कैसा है और इसमें क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं। आपको पूरी जानकारी दूंगा। देखिए, ये फ्लिपकार्ट के ज़रिए मैंने मंगाया है। आपको अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊँगा। आप वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ से इसे अनबॉक्स कर दिया है। ये देखिए, वाओ, क्या बेहतरीन फ़ोन है। देखिए, इसका नाम है टेक्नो स्पार्क गो 2020 और इसमें 5000 mAh की बैटरी दे रखी है। बहुत ही बेहतरीन बैटरी है। देखिए देखिए, ये देखिए क्या क्या फीचर इसमें दे रखे हैं। आपको पहले हम दिखाते हैं इसमें आपको क्या क्या है। देखिए दोस्तों, मैन्युफैक्चर फॉर जो मतलब इसकी डिटेल्स दी गई है और ये 7999 का दे रखा है इसमें प्राइस। लेकिन मैं आपको बताऊंगा मुझे कितने में पड़ा जा करके। ठीक है दोस्तों, और क्या क्या दे रखा है इसमें, एक USB केबल दे रखी है, 1 बैटरी दे रखी है, एक चार्जर दे रखा है और इसमें ईयरफोन नहीं मिलती है और वारंटी कार्ड इस बॉक्स के अंदर दे रखा है। देखिए, सबसे बड़ी बात है इसमें, देखिए 32 GB और 2 GB रैम और 1 टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट प्रॉमिस, 1 टाइम स्क्रीन रिप्लेसमेंट गारंटी दे रखी है। ठीक है दोस्तों, अब क्या है इसमें, और देखिए फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह सब दे रखा है। 5000 mAh की बैटरी दे रखी है और आपको अब दिखाते हैं। ये देखिए, ये मेड इन इंडिया दे रखा है। सबसे बड़ी बात है मेड इन इंडिया का प्रोडक्ट। इसे हम अनबॉक्स करने जा रहा हूँ जल्दी से, फास्टली। दिखा देते हैं अंदर क्या क्या निकलता है बॉक्स में। ये देखिए मुझे मोबाइल, ये देखिए फिंगरप्रिंट सेंसर, डुअल कैमरा है, 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। सबसे बड़ी बात मुझे अच्छी लगी इसकी है कि इसकी जो डिस्प्ले दे रखी है वो बहुत अच्छी दे रखी है। बहुत बड़ी डिस्प्ले है, काफ़ी बड़ी डिस्प्ले दे रखी है इतने प्राइस की रेंज में। मैं आपको प्राइस भी बताऊंगा, आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अंदर क्या क्या है आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, अंदर बिल दे रखा है। देखिए, ये बिल दे रखा है। ठीक है, और ये मिल जाती है USB केबल डिवाइस और ये चार्जर है। एक थोड़ी लो पॉइंट हमें ये लगा इस चार्जर का, ये जो चार्जर है ये 7 से 8 वाट का दे रखा है, तो थोड़ा लो चार्जिंग हुआ बस। बाकी सब बढ़िया है इसमें फ़ोन में, बाकी कोई भी कमी नहीं है। और इसके बाद में आप लोग इसे नॉर्मल यूज के लिए यूज कर सकते हैं। और आप दोस्तों, इसमें जो है 13 मंथ की वारंटी दे रखी है, 12+1। ठीक है, इसमें 1 महीने की एक्स्ट्रा वारंटी भी दे रखी है। इससे आप अगर कोई गड़बड़ होता है फ़ोन में तो आप सही करवा सकते हैं। और इसमें जो है गेम के लिए थोड़ा लो फ़ोन है, क्योंकि इसमें आप PUBG वगैरह नहीं खेल सकते हैं। ठीक है, अब आपको मैं फ़ोन जो है खोल कर दिखाता हूँ। ये देखिए, इसे मैं ऑन करता हूँ। थोड़ा टाइम ले रहा है, जब तक वेट कीजिएगा। देखिए दोस्तों, फ़ोन जो है ओपन हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छा इसमें फुल ब्राइटन है। देखिए, आपको दिखाता हूँ, इसकी ब्राइटनेस भी काफ़ी हद तक ठीक है, डिस्प्ले भी अच्छी खासी है। और देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसमें जो है ऐप का इंटरफेस इस टाइप से आता है। ये देखिए, ठीक है, इस टाइप से ऊपर को ड्रैग करते हैं और ऐप आ जाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये फ़ोन जो अब आपको बताने जा रहा हूँ कितने का मुझे पड़ा जा करके।
ये फ़ोन मुझे 6,499 रुपये का पड़ा जा करके फ्लिपकार्ट के ज़रिए। बहुत ही बेहतरीन है फ़ोन, इस रेंज में अच्छा खासा फ़ोन मिल गया है। यदि आप भी ऐसे फ़ोन को ख़रीदना चाहते हैं तो मैंने जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं आप उस पर क्लिक करके ले सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको थोड़ी अदर जानकारी देना चाहता हूं, क्योंकि मैंने फ्लिपकार्ट से कुछ रुपए अर्न किए थे गेम खेल करके। तो मुझे तो अगर देखा जाए तो 4,099 रुपये का पड़ा जा करके, क्योंकि बाकी रुपए मेरे फ्लिपकार्ट वॉलेट से कट गए थे। वैसे तो 6,499 रुपये का है, आपको उतने का ही पड़ेगा जा करके। तो आप भी फ़ोन ख़रीदना चाहते हैं तो आप भी इसे ले सकते हैं। तो कैसा लगा दोस्तों आपको ये फ़ोन, आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, ठीक है दोस्तों। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, ऐसे ही सस्ते सस्ते प्रोडक्ट पाने के लिए, उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।